नवादा और उसके आसपास के क्षेत्र में लगातार 3 दिनों से बारिश होने के कारण लोग काफ़ी परेशान हैं। लोग घर से नहीं निकल रहे हैं बाहर। नवादा, गया, नालंदा और उसके आसपास के क्षेत्र में लगातार 1 सप्ताह तक बारिश होने की खबर, लोगों को रहना होगा अलर्ट। में भारी बारिश के कारण एक कच्चा मकान ढह गया, जिससे बाल बाल बच गए लोग। बारिश के कारण टेम्परेचर 40 डिग्री से घटकर 24 डिग्री पर पहुंच गया, जिससे मौसम में काफ़ी परिवर्तन हो गया। होने के कारण नवादा में देखी गई नगर निगम की लापरवाही, जहां तहां फेंके गए कूड़े कचरे, लोग परेशान। भारी बारिश के कारण सदर अस्पताल परिसर में भरा पानी, लोग परेशान। हिसुआ बुद्धा सर्किट जोड़ने वाले मुख्य मार्ग पर भारी बारिश के कारण डाइवर्स टूटा, यातायात बंद है। नारदीगंज थाना परिसर में दुर्गा समिति को लेकर आयोजित की गई शांति समिति बैठक।